तो अभी हम बना रहे हैं खांसी की दवाई। खांसी जुकाम अगर हो जाता आपको तो आपको कैसे करना है। तो पहले तो आप थोड़ा पानी गर्म कर लीजिए। ये मैंने कर दिया पानी गर्म, थोड़ा तेज कर देता हूँ। बस थोड़ा हल्का गर्म कर लेते हैं इसको। फिर उसके बाद लेते हैं हम एक गिलास ले लेते हैं, कप ले लेते हैं, छोटा कप ले लेते हैं एक। उसके बाद गैस को कर देते हैं बंद। आपको क्या करना है, पानी गर्म करने के बाद आपको क्या करना है, ये लेनी है रम। रम लीजिए, आप कोई सी भी रम ले सकते हैं। और फौजी वाली कॉन्टेस्ट और कैंटीन वाली है तो बहुत बेस्ट रहेगा। थोड़ी मिलाओ, 30 ml बनाओ गर्म पानी के साथ। अब इसको एक साथ नहीं पीना है, धीरे धीरे पीना है। 2 सिप में पी जाओ तो आपकी खांसी और जुकाम चला जाएगा। तो अभी हम बना रहे हैं खांसी की दवाई। खांसी जुकाम अगर हो जाता आपको तो आपको कैसे करना है। तो पहले तो आप थोड़ा पानी गर्म कर लीजिए। ये मैंने कर दिया पानी गर्म, थोड़ा तेज कर देता हूँ। बस थोड़ा हल्का गर्म कर लेते हैं इसको। फिर उसके बाद लेते हैं हम एक गिलास ले लेते हैं, कप ले लेते हैं, छोटा कप ले लेते हैं एक। उसके बाद गैस को कर देते हैं बंद।